क्या आपने कभी सोचा है कि हमें छींक क्यों आती है? कभी ना कभी तो सोचा ही होगा ना, हम स्नीज क्यों करते हैं। देखो मैं बताता हूँ। हमें छींक अच्छी हमें छींक इसलिए आती है क्योंकि जब नाक के अंदर कोई धूल, मिट्टी या एलर्जी हो जाए या इन्फेक्शन या टेम्परेचर चेंज से इरिटेशन होती है ना हमारी नाक में, तो बॉडी का जो डिफेंस सिस्टम होता है वो एक्टिवेट हो जाता है और ब्रेन नाक की नर्व्स को सिग्नल देता है, अबे तेरी अंदर कुछ जा रहा है, जल्दी से अपना ब्लास्ट सिस्टम ऑन कर दे। फिर क्या करती है ना नाक, एक बढ़िया सा ब्लास्ट करती है और बहुत सारी चीजों को एकदम से निकाल देती है और उसी को हम छींक बोलते हैं। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, बहुत बढ़िया बढ़िया चीजें बताऊंगा।